हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। और अभी मैं होकर आई हूँ 100 रुपीज़ शॉप से और मैं चीज़ें बाय करके लाई हूँ। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ गाइस। तो मैं सीजर लाई हूँ और फजल सबसे पहले लिया ये डॉल। मेरी डॉल है गाइस, ये देखिए। मेरे वाले गाइस। तो गाइस तो सबसे पहले गाइस हेलो मेरी गोला दे। और अब गाइस फतेर की गोना अच्छी कोते गाइस। गाइस मेरी गोला आ गई कोते की गाइस। गाइस डब्बे को और कुछ नहीं है। मेरी को निकली से मेरी को निकली गाइस। डॉल तो अंदर ही रहती। ये है पहले एक कार्डबोर्ड से डॉल के सेफ्टी के लिए। और अब डॉल निकल गई मेरी। आया गाइस। गाइस जूते नहीं आए। हाँ यार, ना इनके कपड़ों की क्वालिटी अच्छी है ना इनके पास जूते हैं। हाँ यार गाइस, कभी भी 100 रुपीज़ शॉप में ना जाइएगा। तो गाइस यहाँ पर लिखा हुआ है कि इनके साथ जूते आते हैं, पर ये तो बदनामी ही है ना हमारे साथ, है ना। जब आया एक काम करी तो चलो लेकिन प्यारी तो लग रही है। आया तो एक काम करे बनाते हैं ना इसको फ्लॉप हो चुके हैं। नेक्स्ट है ओ ये प्यारी है। ये मेरी है। मेरी बुक है। वाह यार प्यारी बुक है। और नेक्स्ट है क्यूट सी डायरी ऑफ माइन। मेरी डायरी इतनी क्यूट है। मैंने बनाने दी। एंड ये है एक स्केल। बच्चे आपके काम की नहीं है ये चीजें। आप जब बड़ी हो जाएगी ना तब आपके पास ये सारा कुछ होगा। अच्छा तो गाइस ये क्या है गाइस। गाइस देखिए ये कितना प्यारा स्केल है। इसमें से शेप्स बना सकते हैं आप। और इनमें से ये देखिए क्रोमी आया तो एक मेरी एक हमारी है। आई लव दिस। और इनमें से डिजाइन भी बना सकते हैं। ओके आई मैं कपड़े तक और तो कोई वाज़े आया ना मारे वाला टुकड़ के मुंह पे। नेक्स्ट है ये सुनाई और नेक्स्ट है ये स्टिकर्स। कुछ स्टिकर्स हैं मुझे अच्छे लगे थे तो मैंने बाय कर लिया 1 पैकेट। ये 100 रुपीज़ की सारा कुछ सारा सामान। मेरा बच्चा जी मेरे हैं सारे स्टिकर्स। मेरे गोने में आया ना मेरे गोने में ना। ओके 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 डोरेमोन है। ओके तो इनके साथ एक पेपर क्लिप भी है और कुछ स्टिकर्स हैं। ये हैप्पी प्लैनेट सीरीज। ओके तो ये बहुत क्यूट लगे हैं। तो ये मैं अपने स्कूल लेके जाऊंगी। अपने दोस्त को कुछ चुनाऊंगी। मेरी है मेरी फ्रेंड बस मेरा ना पेट है। मैं दूध पीती हूँ। ऐसे भी सुनाया गाइस। सॉरी मैं बात नहीं कर रही है क्योंकि ना मुझे अजीब सा लग रहा है कि मैं क्या बकवास कर रही हूँ। आज सब आपकी फेवरेट स्लाइम आया इनको बोलेंगे ना। रुक जा मुझे देखो ना। आया देखो तो सुनाई मेरे को निकाला मत। हाथ डालो निकाला। आया दादा मुझे गाइस का दिखा दो। गाइस ये
लेकिन इसका टेक्सचर मैंने मेरे बाल की यहाँ भी नहीं है, हम दोनों की है। क्रिस्टल सी है। आयन मेरी है। आज हम दोनों की है। चेक दिस आउट। हम दोनों की है। एक मिनट चेक कर। आज हम दोनों की है। गाइस ये चेक करें कितनी अच्छी इसकी स्लाइम है और ये इतना अच्छा मुझे लग रहा है और ये बहुत प्यारा है। आयन हम दोनों की स्लाइम है। अच्छा लेकिन आपकी ज्यादा नहीं है क्योंकि मैंने लिया अपने पैसे से। मेरी थोड़ी सी है। हाँ। फजर आप भी ले लेती ना अपनी। इतनी स्लाइम बहुत प्यारी है। आयन मैं ब्लैक वाली लूंगी। ओके गाइस, तो उम्मीद है आपको ये अच्छी लगी। आयन मैं कहती थी स्लाइम